अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल लाइफ विद नूरी। मैं बना रही हूँ चिकन की यखनी। मौसम की तब्दीली की वजह से बच्चों में चेस्ट इन्फेक्शन और खांसी का मसला हो रहा है, ज़ुकाम हो रहे हैं, बच्चे बीमार हो रहे हैं। तो इसके लिए बना रही हूँ। मेरा बेटा बीमार था, उसको डॉक्टर ने बताया जिस चेस्ट इन्फेक्शन है, खांसी कर रहा था वो, साथ उसको ज़ुकाम का मसला था। तो ये मैं बना रही थी घर में अपने लिए, बच्चे के लिए। मैंने कहा आपसे भी शेयर कर दूँ, आप भी अपने बच्चों को ये बना के पिलाएँ और मुझे दुआओं में याद रखें। अब स्टार्ट करते हैं जी रेसिपी। ये चिकन लिया है मैंने, कि 3 पीस होंगे चिकन के। ये 4 कलियाँ हैं लहसुन की, और ये है थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा छोटा सा। ये छोटा सा प्याज है, इसको मैंने हाफ कट कर लिया। ये बड़ी इलायची है, इसके दाने हैं, ये हम नहीं शामिल करेंगे इसमें। और ये छोटी इलायची है सब्ज़, इसको ये खोल के आपने डालना है। 2 लौंग हैं, 6 काली मिर्चें हैं, और 1/4 टीस्पून नमक है, और चुटकी काला नमक है। इन तमाम चीज़ों को डालेंगे पानी के अंदर। यहाँ मैंने सॉस पैन ले लिया, इसमें मैं 2 गिलास पानी शामिल करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आपने इसको पकाना है बिल्कुल इतनी आंच पे, हल्की आंच पे, तकरीबन आधे से पौने घंटे के लिए। अब इसको छोड़ दें। ये बड़ी इलायची का छिलका था, ये भी चला गया इसके अंदर। पर जब मैं डाल रही थी मसाले, तो ये आपने शामिल नहीं करना, सिर्फ इसके दाने डालने हैं। अब इसे कवर कर देंगे तकरीबन आधे से पौने घंटे के लिए। पौना घंटा हो गया था यखनी को। ये देखें, 2 गिलास पानी था, इसमें 1 गिलास पानी रह गया। अब इसको उतार लेते हैं। आपने इसको छान लेना है स्ट्रेनर के साथ, क्योंकि इसमें लहसुन है, अदरक है, मसाले हैं, तो वो मुंह में ना आए। यखनी तैयार है, इसे मैंने कप में निकाल लिया है। छोटे बच्चे हैं जिनकी उम्र 6 माह से लेकर साल तक की है, उसको आपने 1 से 2 चाय के चम्मच पिलाने हैं। दिन में 2 से 3 बार पिला दें उसको। उससे 1 साल से लेके 5 साल का जो बच्चा है, उसको आपने क्वार्टर कप पिलाना है। और उसकी हेल्थ अच्छी है, सेहत अच्छी, तो आधा कप पी सकता है, उसको आधा कप भी पिला सकते हैं। नॉर्मली 6 साल से लेकर 10 साल के बच्चे को आपने फुल कप देना है, दिन में 2 बार। ये पिलाइए, बच्चों की चेस्ट का मसला हल हो जाएगा, खांसी नज़ला ज़ुकाम दूर भाग जाएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।